السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الدنيا خلقت لكم وخلقتم للآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بہت ہی عزت و احترام کے مستحق میرے بزرگوں، قابل قدر دینی اور ایمانی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے اور آپ کے لیے اس دنیا کو پیدا کیا اور اس دنیا کے اندر بے شمار مخلوقات پیدا کیں. چاند اللہ کی ایک مخلوق ہے، زمین اللہ کی مخلوق ہے، سورج، چاند، ستارے، چرند و پرند، یہ سب کی سب اللہ کی مخلوق ہیں. سمندر کے اندر جو مچھلیاں ہیں وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں، اور سمندر بھی اللہ کی مخلوق ہے. مگر اللہ نے اپنی ان تمام مخلوقات میں کسی کو اشرف المخلوقات نہیں بنایا. اگر کسی کو اشرف المخلوقات بنایا اس دنیا میں تو انسان کو بنایا. انسان کی زندگی میں تین دن بہت اہم ہوتے ہیں. ایک دن وہ اہم ہوتا ہے جب انسان اس دنیا کے اندر آتا ہے. جس دن انسان اس دنیا میں آتا ہے وہ دن انسان کی زندگی کا پہلا دن ہوتا ہے. اس کا رزق لکھ دیا جاتا ہے، اس کی سانسیں لکھ دی جاتی ہیں، اور یہ بات بھی طے کر دی جاتی ہے اس کا انتقال یا اس کی موت کب آئے گی. اور یہ انسان دنیا میں نیک بن کر یا خراب بن کر زندگی گزارے گا، یہ ساری باتیں لکھ دی جاتی ہیں. جب کوئی بچہ اس دنیا میں آتا ہے، اس کے ایک کان میں اذان کہی جاتی ہے، دوسرے کان میں اقامت کہی جاتی ہے. اس طرح سے اللہ کا نام معصوم بچے کے دل میں کانوں کے ذریعے پہنچا دیا جاتا ہے. یہ انسان کی زندگی کا ایک سب سے اہم دن ہوتا ہے. دوسرا اہم ترین دن وہ ہوتا ہے جس دن انسان اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے، جس دن انسان کا انتقال ہو جاتا ہے. جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو انسان کی زندگی کا ایک مرحلہ مکمل ہو جاتا ہے. حدیث شریف کے اندر آتا ہے، جب کسی انسان کا آخری وقت ہو یا آخری لمحات ہوں تو اس کے ارد و گرد جو انسان بیٹھے ہوں، جو عورتیں یا مرد بیٹھی ہوں، وہ ذرا بلند آواز سے کلمہ پڑھیں، تاکہ وہ کلمہ پڑھ لے، تاکہ اسے آواز آئے اور وہ کلمہ پڑھ لے. لیکن اس انسان سے یہ نہ کہیں کہ تم کلمہ پڑھو. پتہ نہیں اس کے اوپر کیا تکلیف ہے، کیا حالات ہیں. آپ نے اس سے کہا کہ کلمہ پڑھو اور اس نے اپنے سر سے انکار کر دیا تو معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا. اس لیے کہا گیا یہ نہ کہا جائے کہ کلمہ پڑھو، بلکہ اس کے ارد و گرد بلند آواز سے کلمہ پڑھا جائے، تاکہ اسے کلمہ یاد آئے اور وہ کلمہ پڑھ لے. میرے بھائیوں، موت کے وقت میں کلمہ کون انسان پڑھتا ہے؟ جس نے زندگی میں کثرت سے کلمہ پڑھا ہوگا، کثرت سے درود شریف پڑھا ہوگا، دنیا کی زندگی میں کثرت سے استغفار کیا ہوگا، اور موت کے وقت اس کے قریب بیٹھے ہوئے لوگ کلمہ پڑھیں گے تو وہ انسان کلمہ پڑھے گا. اور اگر زندگی میں تل کلمہ طیبہ نہیں پڑھا یا درود شریف نہیں پڑھا، استغفار نہیں کیا، تو اگر پورا گھر بھی چیخ کے اس کے پاس کلمہ پڑھے گا تو یہ انسان کلمہ نہ پڑھ سکے گا. اگر چاہتے ہیں کہ آخری وقت میں کلمہ نصیب ہو تو ابھی سے کلمہ پڑھنے کی عادت ڈالیں. حدیث شریف کے اندر آتا ہے، کسی انسان کا آخری وقت ہے اور وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے، اسے جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روکے گی.
ये इंसान की ज़िंदगी का दूसरा अहम दिन होता है जिस दिन इंसान का इंतकाल होता है। तीसरा इंसान की ज़िंदगी का अहम तरीन दिन वो होगा जिस दिन तमाम इंसानों को अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश किया जाएगा। ये मुलाकात का दिन होगा, उस दिन बंदों की अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात होगी। जो नेक लोग होंगे, जिन्होंने दुनिया में नेक काम किए होंगे, उनकी उस वक्त हालत ये होगी जिस तरह से परदेश में गया हुआ महबूब बंदा लौट कर आता है, उसके दोस्त उससे मिलते हैं, उसके भाई बहन उससे मिलते हैं, वालिदैन उससे मिलते हैं, उसका इकराम करते हैं, उसकी तवाज़ो करते हैं, उसकी मेहमान नवाजी करते हैं, उसका इकराम करते हैं, उसके दोस्त उससे मिलकर खुश होते हैं, वह अपने दोस्तों से मिलकर खुश होता है। जब नेक लोगों को अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश किया जाएगा, अल्लाह अपने इन बंदों को देखकर खुश होगा और ये अपने मालिक को देखकर खुश होंगे। लेकिन वो बंदे जिन्होंने दुनिया के अंदर गलत काम किए होंगे, नेक काम नहीं किए होंगे, गफलत और कोताही में ज़िंदगी गुजारी होगी, उनकी हालत ये होगी जब उन्हें अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा, वो शर्मिंदा होंगे, वो रुस्वा होंगे। जिस तरह से कोई गुलाम भाग जाए, उसे पकड़कर उसके आका के सामने पेश किया जाए, वो गुलाम शर्मिंदा होता है, रुस्वा होता है। या कोई चोर चोरी करके चला जाए, उसे पकड़ लिया जाए, तो जिस तरह से वो शर्मिंदा होता है, इस तरह से गुनाहगार जब अपने मालिक से मुलाकात करेगा तो इससे ज़्यादा शर्मिंदा होगा। ये इंसान की ज़िंदगी के तीन अहम दिन होते हैं। मेरे भाइयों, अपने दिल में इस बात का यकीन पैदा करें, इस बात का इस्तेहज़ार करें कि हम जो कुछ कर रहे हैं, हमारा मालिक हमें देख रहा है। हम खलवत में हों या जलवत में हों, हम लोगों की मौजूदगी में हों, हम तन्हाई में हों, लेकिन हमारे दिल में इस बात का यकीन होना चाहिए कि मेरा मालिक मुझे देख रहा है। दुनिया में अमूमन होता यह है, जब कोई इंसान किसी भीड़ में बैठता है, दोस्तों अहबाब के पास जाता है, तो उनके पास जाकर जन्नत और जहन्नम की बात करता है, जहन्नम की हौलनाकियों की बात करता है, हश्र व नश्र की बात करता है, जजा और सजा की बात करता है। और यही इंसान जब तन्हाई के अंदर आता है, अपनी कानों का गलत इस्तेमाल करता है, अपनी आँखों का गलत इस्तेमाल करता है, अपने वजूद का गलत इस्तेमाल करता है, ये इस बात की अलामत है कि इसके दिल में इस बात का यकीन नहीं कि इसका मालिक इसे देख रहा है। सहाबा इकराम को अगर किसी चीज़ ने बुलंदी दी थी तो इस बात ने दी थी कि उनके दिल के अंदर इस बात का यकीन था कि हमारा मालिक हमें देख रहा है। हम तन्हाई में कुछ करेंगे या लोगों की मौजूदगी में कुछ करेंगे, कल क़यामत में हमें हिसाब देना होगा। उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के बारे में आता है, जिस ज़माने में अमीरुल मोमिनीन थे, राष्ट्र में मदीने मुनव्वरा की गलियों में गश्त करते, ये देखने के लिए किसी ने शराब तो नहीं पी या कोई किसी गलत काम में मुबतला तो नहीं। अमीरुल मोमिनीन रात में गश्त कर रहे थे, एक घर के अंदर से आवाज़ें आईं। अमीरुल मोमिनीन घर के करीब आकर रुक गए तो घर के अंदर से दो औरतों की आवाज़ आ रही थी, एक माँ की आवाज़ थी और एक बेटी की आवाज़ थी। अम्मा ने बेटी से मालूम किया, बिटिया क्या बकरी ने दूध दे दिया? बेटी ने कहा, अम्मा जान, बकरी ने दूध दे दिया। माँ ने मालूम किया, पूरा दिया है या थोड़ा दिया है? वो कहने लगी, आज ज़रा थोड़ा दिया है। माँ कहती है, उसमें पानी मिला दो, सुबह को जो दूध लेने के लिए आएंगे वो कम नहीं लेंगे, वो तो पूरा लेंगे, तुम इतना पानी मिलाओ कि मकदार पूरी हो जाए। तो लड़की ने ये जवाब दिया, अम्मा अमीरुल मोमिनीन ने मना किया है कि दूध में पानी नहीं मिलाना। तो उनकी माँ ने ये बात कही थी, इस वक्त अमीरुल मोमिनीन कौन देख रहे हैं? अमीरुल मोमिनीन तो है नहीं, कोई देखने वाला नहीं। जैसे कि माँ ने ये जुमला कहा तो बेटी ने ये बात कही थी, माँ अगर अमीरुल मोमिनीन नहीं देख रहा तो अमीरुल मोमिनीन का खुदा तो देख रहा है। उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने यह बात सुनी और वापस आ गए। अगले दिन माँ को बुलाया और पूरी हकीकत मालूम की। पता चला कि बेटी जवान थी, अमीरुल मोमिनीन का बेटा जवान था। दोनों ने आपस में ये बात तय की, इनका आपस में निकाह कर दिया जाए। दोनों का निकाह हुआ, वो बेटी उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के घर आई, ये उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की बहू बनी। उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने इनसे एक जुमला कहा, इनसे कहा, जब मैं सुबह को तैयार होकर घर से निकलने लगूं तो तुम दरवाजे पर आया करो, और जब मैं दरवाजे से गुजरूं तो मेरे कान में ये जुमला कह देना, अगर उमर नहीं देख रहा तो उमर का मालिक देख रहा है।
इस जुमले का इतना असर था, उमर रजी अल्लाह पे तन्हाई पे बैठे होते और कोई बात सोच रहे होते, अचानक जबान से जुमला निकलता कि उमर नहीं देख रहा, उमर का मालिक तो देख रहा है। इनके बेटे हैं अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हु, ये एक मर्तबा जंगल में गए, एक चरवाहा बकरियों को चराता हुआ आया। इन्होंने मालूम किया, इन्होंने उसे सवा सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया। पता चला चरवाहे का रोजा है, इन्होंने चाहा जरा उसे आजमा कर देखूं। इन्होंने चरवाहे से कहा जरा मुझे अपनी एक बकरी बेच दो। उसने कहा मैं बकरी का मालिक नहीं, मैं तो चराने वाला हूँ, मालिक कोई और है। उमर इब्ने उमर अब्दुल्ला इब्ने उमर कहते हैं तुम हमें बकरी दो, उसमें हमारा भी फायदा होगा और तुम्हारा भी फायदा होगा, तुम्हें पैसे मिल जाएंगे, हमें बकरी मिल जाएगी, हम इसे यहाँ जबा करेंगे, इसे भूनेंगे और खुद भी खाएंगे, तुम्हें भी खिलाएंगे। उसने ये जुमला कहा मेरा मालिक यहाँ नहीं है, मैं बकरियों का मालिक नहीं। अब्दुल्ला इब्ने उमर ने कहा बकरियों का मालिक नहीं है, यहाँ देखने वाला कौन है, मालिक से जाकर कह देना बकरी को भेड़िया ले गया। जैसे ही अब्दुल्ला इब्ने उमर ने अपनी जबान से ये जुमला निकाला, वो चरवाहा कहने लगा अल्लाह, अगर मेरा मालिक नहीं तो अल्लाह कहाँ है, यानी अगर मुझे मेरा मालिक नहीं देख रहा, अगर मुझे मेरे बकरियों का मालिक नहीं तो मेरा मालिक यानी रब्बुल आलमीन तो मुझे देख रहा है। सहाबा इकराम की हालत ये थी, वो तन्हाई में होते या लोगों में मौजूद होते, उनके दिल में इस बात का इस्तेहजार होता कि हमारा मालिक हमें देख रहा है। अगर इस वक्त हमारे दिल में ये इस्तेहजार होता कि हमारा मालिक हमें देख रहा है तो हम रिश्वत न लेते, हम सूद न लेते, हम हरामकारी और मक्कारी न करते, हम अपनी आंखों का, हम अपने कानों का, हम अपने वजूद का गलत इस्तेमाल न करते। आज जो हम रिश्वत लेते हैं, हम सूद लेते हैं, हम हराम लेते हैं, ये इस बात की अलामत है हमारे दिल में ये बात इस्तेहकार नहीं कि हमारा मालिक हमें देख रहा है। अगर इंसानों को इस दुनिया के अंदर कोई चीज गुनाहों से रोक सकती है वो सिर्फ अल्लाह का खौफ रोक सकता है, इसके अलावा कोई चीज इंसान को गुनाह से नहीं रोक सकती। मेरे भाइयों, इस दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको बेशुमार नेमतों से नवाजा। देखने के लिए आंखें दी, बात करने के लिए जबान दी, रहने के लिए शानदार मकान दिया, पहनने के लिए शानदार कपड़े दिए, खाने के लिए शानदार खाने का इंतजाम किया। अगर कोई इंसान चाहता है कि मेरे कारोबार में, मेरी जिंदगी में इजाफा हो, मेरे पास जो कारोबार है उसमें कमी ना आए, उसमें इजाफा हो, वो अपने मालिक का शुक्र अदा करे। जब बंदा मालिक का शुक्र अदा करता है, अल्लाह नेमत में इजाफा करता है। इस दुनिया के अंदर तकरीबन 1.25 लाख अंबिया अलैहिस्सलाम गुजरे, उनका हालत ये थी जब भी अल्लाह ने उनके साथ कोई इनाम का मामला किया या उन्हें किसी नेमत से नवाजा, वो फौरन अपने मालिक का शुक्र अदा करते। और जो उन्होंने अपने मालिक का शुक्र अदा किया जिन अल्फाज के जरिए, अल्लाह तबारक व तआला ने उन अल्फाज को कुरान मजीद के अंदर नकल फरमाया। नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि तुम कश्ती बनाओ। जब वो कश्ती बनाकर फारिग हुए तो कुरान मजीद की आयत है फ़ाइदा स्तवैता अंत व मन मअक अलल फुल्क, जब आप और आपके साथी कश्ती पर सवार हो जाएं, फ़क़ुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नजाना अलल क़ौमिल ज़ालिमीन, तो इस तरह से अपने मालिक की तारीफ अदा करें कि तमाम तारीफें उस मालिक के लिए है जिसने हमें ज़ालिम कौम से नजात दी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब जवान हुए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास औलाद नहीं थी, लेकिन जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम बूढ़े हो गए या बुढ़ापा आ गया, उन्होंने अल्लाह से औलाद की दुआ मांगी, अल्लाह ने उनकी दुआ की कबूल किया और बुढ़ापे में उन्हें दो बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम अता फरमाए। जब उन्हें बुढ़ापे में दो बेटे मिले, उन्होंने अपने मालिक की तारीफ इस तरह से की अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबर इस्माइल व इसहाक, तमाम तारीफ उस मालिक के लिए हैं जिसने मुझे बुढ़ापे में इब्राहिम जिसने मुझे बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक दिए। उसके बाद फरमाए इन्ना रब्बी लसमीउ दुआ, मेरा मालिक दुआओं को सुनने वाला है। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जब दुनिया का बादशाह बना दिया और जब उन्होंने अल्लाह की नेमतों को अपनाया, इस्तेमाल करना शुरू किया, उन्होंने अल्लाह की तारीफ इस तरह से बयान की अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फज़्ज़लना अला कसीर मिन इबादिहिल मुमिनीन, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने अपने मुमिनीन बेशुमार बंदों पर हमें फजीलत दी। इस तरह से अंबिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह अगर कोई नेमत देता
या उनके साथ इनाम का मामला करता, वो फौरन अल्लाह की तारीफ करते। लेकिन इस जमाने में इंसानों का मामला अजीब और गरीब है। अल्लाह इंसानों को बेशुमार नेमतों से नवाजता है, लेकिन किसी इंसान की जबान से अल्लाह की तारीफ नहीं निकलती। और तारीफ किया है अल्लाह तबारक व तआला कहता है, मेरे बंदो, जब मैं तुम्हें नेमतें दूं, तुम मेरी नेमत का शुक्र अदा करो। और नेमत का शुक्र किया है अल्लाह कहता है, मेरे बंदो, जब तुम रोटी का एक लुकमा खाओ और वो तुम्हारे पेट में चले जाए, तुम अल्हम्दुलिल्लाह कहो, तुमने मेरी नेमत का शुक्र अदा कर दिया। तुम पानी का, तुम दूध का, तुम लस्सी का एक घूंट पियो, वो तुम्हारे हलक से चला जाए, तुम्हारे हलक से उतर जाए, तुम्हारे हलक से खुश्की दूर हो जाए और तरी आ जाए, तुम अल्हम्दुलिल्लाह कहो। अगर तुम अल्हम्दुलिल्लाह कहोगे, तुमने मेरी नेमत का हक अदा कर दिया। कुरान मजीद की आयत है, जब बंदा अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करता है, अल्लाह बंदे के कारोबार में इजाफा करता है। लेकिन शकर तुम लाजीदन्नकुम, अगर तुम मालिक की नेमतों का शुक्र अदा करोगे, अल्लाह कहता है कि मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा करूंगा। मेरे भाइयों, इस दुनिया के अंदर इंसान दो तरह के होते हैं। एक इंसान वो होते हैं जो अल्लाह की इबादत करते हैं, जो नमाज पढ़ते हैं, जो रोजा रखते हैं, जो ज़कात देते हैं, हराम से इज्तनाब करते हैं, हलाल इख्तियार करते हैं, कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने की कोशिश करते हैं। तो उन लोगों को भी अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ मांगनी पड़ेगी, ए अल्लाह, हमारी इन आमाल को, हमारे इन नेक आमाल को कबूल कर लीजिए। अगर कोई ये दुआ कबूल ना करेगा, अगर इंसान ने नेक आमाल किए और अल्लाह ने उसके आमाल को कबूल ना किया, तो उसकी नेकी कल कयामत में काम नहीं आएगी। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मरतबा अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ की, ए अल्लाह, बनी इसराइल के अंदर जो सबसे गुनाहगार आदमी है, मैं उसे देखना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, फला बंदा सबसे ज्यादा गुनाहगार है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे देखा, वो बंदा 24 घंटे गुनाहों में मुब्तला रहता, वो जिना के अमल में मुब्तला रहता, वो बदकारी करता, वो जुआ खेलता, वो शराब पीता। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे देखा और चले गए। कुछ दिनों के बाद फिर दुआ मांगी, ए अल्लाह, बनी इसराइल के अंदर जो सबसे ज्यादा नेक इंसान है, मैं उसे देखना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, ए मेरे प्यारे मूसा, तुम फला जगह चले जाओ, वहाँ तुम्हारा हमारा एक बंदा नजर आएगा, वो बनी इसराइल का सबसे नेक इंसान है। मूसा अलैहिस्सलाम उस जगह पर पहुंचे, उन्होंने देखा ये तो वही इंसान है जो सबसे ज्यादा गुनाहगार था। उन्होंने अल्लाह से मालूम किया, ए अल्लाह, ये तो वो बंदा है जो सबसे ज्यादा गुनाहगार था, और मैं चाहता हूँ मैं सबसे ज्यादा नेक इंसान को देखूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, एक मरतबा ये इंसान अपने घर में गया, इसकी बीवी इसके सामने थी, लबात पर कोई झगड़ा हुआ, इसकी बीवी ने इससे कहा, तुम्हारे आमाल खराब हैं, तुम्हारे करतूत बहुत नापाक हैं, तुम पक्के जहन्नमी हो। इस इंसान ने अपनी बीवी से कहा, मेरे करतूत कितने खराब हैं, मेरे आमाल कितने नापाक हैं, मगर मैं अपने मालिक की रहमत से मायूस नहीं हूँ। मूसा, हमें अपने बंदे का ये जुमला इतना पसंद आया, हमारी रहमत जोश में आई, हमने इसके तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल दिया, अब ये बनी इसराइल का सबसे नेक इंसान है। कोई इंसान नेक अमल करके ये ना समझे कि मैं अपने अमल की बुनियाद पर जन्नत में चला जाऊंगा। इसी तरह से एक इंसान वो है जो इस दुनिया के अंदर गुनाह करता है, नेक काम नहीं करता, जो जुआ खेलता है, शराब पी रहा है, हरामकारी और मक्कारी करता है, उन बंदों को चाहिए वो अल्लाह तबारक व तआला से तौबा की तौफीक मांगे। हदीस शरीफ के अंदर आता है, हदीस कुदसी है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था अपनी उम्मत से, यानी सहाबा इकराम से, अल्लाह तबारक व तआला कहता है, अगर कोई इंसान इतने गुनाह करे कि जमीन की फिजा से, जमीन की सतह से आसमान की फिजा के दरमियान का जो हिस्सा है गुनाहों से उन्हें भर दे, इतने गुनाहों के साथ अल्लाह की तरफ जाए, अल्लाह उससे बड़ी रहमत लेकर आता है। अल्लाह की रहमत बंदे के गुनाहों को ढांप लेती है, और अल्लाह बंदे से यह मालूम नहीं करता किस मुंह से तुम मेरे पास आए हो, बल्कि कुरान मजीद में फरमाया, इन्ना रहमती वसियत कुल शय, मेरी रहमत हर चीज पर गालिब है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम में दो इंसान थे, एक इंसान बहुत नेक था, वो 24 घंटे अल्लाह की इबादत करता, और एक इंसान बहुत ज्यादा गुनाहगार था, वो 24 घंटे अल्लाह की नाफरमानी करता। नेक इंसान को पता चला
کہ یہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. نیک انسان کے دل میں اس کی نفرت پیدا ہو گئی. ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کی جو گناہگار انسان تھا اس سے ملاقات ہوئی. موسیٰ علیہ السلام نے معلوم کیا تم کیا چاہتے ہو. وہ کہنے لگا کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالی یہ جیسا نیک انسان ہے ان جیسے نیک بندوں کے ساتھ میرا حشر فرمائے. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی اور موسیٰ علیہ السلام چلے گئے. کچھ دنوں کے بعد جو بستی کا سب سے نیک انسان تھا موسیٰ علیہ السلام کی اس سے ملاقات ہوئی. موسیٰ علیہ السلام نے معلوم کیا تم کیا چاہتے ہو. اس نے کہا آپ میرے لیے دعا کر دیں کہ اللہ کل قیامت میں اس جیسے گناہگار کے ساتھ مجھے اکٹھا نہ کرے. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی اور موسیٰ علیہ السلام چلے گئے. اس انسان کو اپنی نیکیوں کے اوپر تکبر تھا. یہ سمجھ رہا تھا میری نیکیاں اتنی ہیں اللہ میری نیکیوں کو قبول کرے گا اور میرے لیے تو جنت لازم ہے. اور یہ سمجھ رہا تھا وہ انسان گناہگار ہے, یہ انسان پکا جہنمی ہے. کچھ دنوں کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی اور کہا موسیٰ یہ جو گناہگار انسان ہے آپ اسے جنت کی خوشخبری دے دیجئے. اس لیے کہ اس دل کے دل میں یہ تمنا ہے کہ اللہ میرے حشر نیکیوں کے ساتھ کرے اور یہ جو نیک انسان ہے اسے جہنم کی خبر سنا دیجئے. جب یہ انسان گناہگار جنت میں چلا گیا اللہ تبارک و تعالی نے اس کی دعا کو قبول کیا. اس نے یہ دعا مانگی تھی کل قیامت میں اللہ مجھے اس کے ساتھ اکٹھا نہ کرے. جب گناہگار کے لیے جنت کے فیصلہ ہوا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کی دعا کو قبول کیا اور نیک انسان کے لیے جہنم کا فیصلہ ہوا. عموماً اس دنیا میں ہوتا یہ ہے جب لوگوں کی آپس میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں, آپس میں نفرت ہوتی ہے, ایک دوسرے سے بغض کرنے لگتے ہیں, ایک دوسرے کی صورت نہیں دیکھتے, تو کبھی کبھی زبان سے جملہ نکل جاتا ہے اللہ کل قیامت میں مجھے اس کے ساتھ اکٹھا نہ کرے. میرے بھائیو یہ جملہ اپنی زبان سے نہ نکالیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے قبولیت کا وقت ہوتا ہے, اللہ زبان سے نکلے ہوئے جملے کو قبول کر لیتا ہے. اور اگر اللہ نے جملے کو قبول کر لیا اور آپ نے یہ دعا مانگی مجھے اس کے ساتھ قیامت میں اکٹھا نہ کریں, اللہ نے اس کے لیے جنت کا فیصلہ کر دیا, تو آپ کے اوپر جنت حرام ہو جائے گی, آپ کے لیے جہنم کا فیصلہ ہوگا. اپنی زبان سے جو بھی جملہ نکالیں سوچ سمجھ کر نکالیں. میں یاد کر رہا تھا انسان کتنی نیکیاں کر لے لیکن وہ یہ نہ سمجھے کہ میں اپنی نیکیوں کی وجہ سے کل جنت میں جاؤں گا. جو بھی بندہ جنت میں جائے گا وہ اللہ کی رحمت کی بنیاد پر جائے گا. بنی اسرائیل کے اندر ایک انسان تھا جس نے 500 سال اللہ کی عبادت کی. کل قیامت میں وہ اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اللہ اپنے فرشتے سے کہے گا اسے میری رحمت کی بنیاد پر جنت میں داخل کر دو. وہ اللہ سے کہے گا اے اللہ میں آپ کی رحمت کی بنیاد پر جنت میں جانا نہیں چاہتا, میں اپنی نیکیوں کی وجہ سے جو میں نے 500 سال دنیا میں نیکیاں کی ہیں اس وجہ سے جنت میں جانا چاہتا ہوں. اللہ کی قدرت سے اس بندے کو پیاس لگے گی اور پیاس پڑتی چلی جائے گی. یہ پانی کے لیے بے چین ہوگا, اسے کہیں پانی نہ ملے گا. کچھ دیر کے بعد ایک فرشتہ نظر آئے گا, اس کے ہاتھ میں پیالہ ہوگا اور پیالے میں پانی ہوگا. یہ انسان اس سے کہے گا مجھے پینے کے لیے پانی دے دو. فرشتہ انکار کرے گا اور کہے گا پہلے قیمت ادا کرو اس کے بعد تمہیں پانی ملے گا. وہ کہے گا قیمت کیا ہے؟ فرشتہ کہے گا دنیا میں جو تم نے نیکیاں کی ہیں وہ اس کی قیمت ہے. وہ کہے گا مجھ سے یہ نیکی لے لو, یہ لے لو, یہ لے لو. فرشتہ کہے گا ابھی قیمت کم ہے. اسے اتنی پیاس لگے گی, اتنی پیاس لگے گی. آخر میں وہ یہ کہے گا مجھ سے میری 500 سال کی عبادت لے لو اور مجھے یہ پانی کا پیالہ دے دو. اللہ کہے گا بندے تیری 500 سال کی عبادت میرے پانی کے ایک پیالے کی قیمت بن نہ سکی. تو نے دنیا میں میری کتنی نعمتوں کو استعمال کیا, ذرا ان کا حساب تو دے. میرے بھائیوں کوئی انسان اگر دنیا میں نیک عمل کرے وہ یہ نہ سمجھے میں اپنی نیکی کی وجہ سے جنت میں جاؤں گا. اگر کوئی انسان کل قیامت میں جنت میں جائے گا وہ اللہ کی رحمت کی بنیاد پر جائے گا. ایک گناہگار اللہ کے رسول کی خدمت میں آیا اور آ کر کہنے لگا کہ اللہ کے رسول میں گناہگار ہوں, مجھے توبہ کرا دیجیے, میرے لیے استغفار کر دیجیے, اللہ مجھے معاف کر دے. اللہ کے رسول نے معلوم کیا تم نے کیا گناہ کیا. وہ کہنے لگا اللہ کے رسول علیہ السلام میں کفن چور ہوں, میں لوگوں کے کفن چراتا تھا. ایک مرتبہ ہمارے علاقے میں ایک نوجوان لڑکی کو دفن کیا. جب میں نے اس کا کفن اٹھ کے جسم سے ہٹایا میرے اوپر شیطان غالب آ گیا. میں نے اس کے ساتھ بدکاری کا عمل کیا.
और जब मैं उसके साथ बदकारी के अमल से फारिग हुआ, मुझे इस तरह की आवाज आई कि वो लड़की मुझसे कह रही थी, ए बंदे, तूने मेरे साथ क्या किया, तूने मुझे शर्मिंदा कर दिया। कल कयामत में मैं अल्लाह के साथ नापाकी के अल्लाह के सामने नापाकी के हालत में खड़ी होंगी। वो कहने लगा, अल्लाह के रसूल, ये अल्फाज मेरे दिमाग में है, मुझे ऐसा लगता कि अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा। ये सुनकर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का चेहरा सुर्ख हो गया। आप बहुत गुस्सा हुए लेकिन जबान से कुछ नहीं फरमाया। वो इंसान आपके पास से उठा और तन्हाई में जंगलों में पहाड़ों में चला गया। वहां जाकर अल्लाह की इबादत करता और रो रो कर अल्लाह से दुआएं करता। अल्लाह को उस बंदे की दुआएं इतनी पसंद आई, अल्लाह ने उसकी मगफिरत कर दी और जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम को चंद सवाल लेकर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के पास भेजा। जिब्राइल अमीन अल्लाह के रसूल के पास आए और आकर कहा, अल्लाह के रसूल, अल्लाह मालूम करता है आपसे, क्या आपने इंसानों को पैदा किया है? अल्लाह ने पैदा किया है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इंसानों को तो अल्लाह ने पैदा किया। उसके बाद जिब्राइल अमीन ने मालूम किया कि आप गुनाहों को बख्शने वाले हैं, अल्लाह गुनाहों को बख्शने वाला है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह गुनाहों को बख्शने वाला है। उसके बाद जिब्राइल अमीन ने फरमाया, एक गुनाहगार इंसान आपके पास आया था, उसने अल्लाह से माफी मांगी, अल्लाह ने उसे माफ कर दिया, आप उसे क्यों माफ नहीं करते? अल्लाह के रसूल ने अपने एक सहाबी को बुलाया और फौरन उस गुनाहगार के पास भेजा और कहा, उसके लिए उससे कह दो कि अल्लाह ने तुम्हें माफ कर दिया। मेरे भाइयों, इस दुनिया के अंदर कोई इंसान कितने ही गुनाह न कर ले, कितने ही गुनाह क्यों ना कर ले, लेकिन इंसान के गुनाह महदूद हैं, लेकिन अल्लाह की रहमत लामहदूद है। इंसान के गुनाह महदूद हैं, अल्लाह की रहमत लामहदूद है। इंसान कितने ही गुनाह कर ले, अगर अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करेगा और आइंदा गुनाह ना करने का अहद करेगा, अल्लाह उसके गुनाह को माफ कर देगा। अगर किसी इंसान से गुनाह हो जाए तो नादिम होने की जरूरत है, शर्मिंदा होने की जरूरत है। अल्लाह से दुआ कर ले, अल्लाह से तौबा कर ले, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर देगा। जो बात कही गई सुनी गई, अल्लाह तबारक व तआला कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए, हमें अपना बंदा बना ले, हमारे गुनाहों को माफ कर दे। जो लोग दुनिया से जा चुके उनकी मगफिरत फरमाए, जो लोग बीमार हैं उन्हें शिफा अता फरमाए। हमें और आपको आखिरी दम तक नबी अकरम अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल करने वाला बना दे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।